मैं सचिन खताविया और आज आपके फिर से एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आया हूं। आज की वीडियो MTT 420RR सुपर बाइक के ऊपर। लेकिन इससे पहले कहना चाहूंगा, अगर आपने बाइक के चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, इससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस, जैसे कि आपको पता है आज का वीडियो MTT 420RR सुपर बाइक के ऊपर होने वाला है। मैं पहले ही बता दूं, ये वीडियो बहुत ज्यादा खास होने वाली है क्योंकि ये बाइक एक तो सुपर बाइक है, ऊपर से ये फ्यूल वगैरह से नहीं चलती है। लेकिन आपको भाई सबसे पहले प्राइस के बारे में बात करते हैं। प्राइस के बारे में इसलिए बात करता हूँ, जो चीज हमारे बजट में फिट होती है हम सबसे पहले वही चीज परचेज करते हैं। तो सबसे पहले प्राइस के बारे में बात करते हैं। इसका इंडिया में प्राइस है 1,64,00,000 रुपए का। बात करते हैं इंजन की, तो इंजन का इसमें रॉयल राइस एडिशन 250 C20 सीरीज टर्बाइन लगा हुआ है, यानी कि रॉयल राइस का इसके अंदर इंजन लगा हुआ है। अब बात करते हैं पावर की, तो पावर इसके अंदर काफी ज्यादा है, मतलब 420 HP एंड 52,000 RPM। 52,000 RPM काफी ज्यादा होता है। टॉर्क की बात करें, टॉर्क है इसके अंदर 678 Nm एंड 2000 RPM। टॉर्क भी काफी ज्यादा है इसके अंदर। लुब्रिकेशन की बात करते हैं, लुब्रिकेशन इसके अंदर डाई सम्प बाय 3.5 QTS टर्बाइन ऑयल देखने को मिलेगा। फ्रेम इसके अंदर एल्यूमिनियम अलॉय देखने को मिलेगा। वेट इसका है 227 kg का, यानी कि 227 की बाइक होने वाली है, जो ये काफी शानदार है। RPM इसके अंदर 6000 RPM देखने को मिलेगा। N1 स्पीड 54,000 RPM देखने को मिलेगी, जो कि काफी ज्यादा है। फेयरिंग्स की बात करते हैं। फेयरिंग इसके अंदर कार्बन फेयरिंग्स फाइबर में देखने को मिलेगी। कार्बन फाइबर में रेक इसमें 27 डिग्री है। अब बात करते हैं कलर्स की, तो कलर्स इसके अंदर इनफिनाइट कस्टम कलर देखने को मिलेगा। फ्यूल की बात कर लेते हैं, जो कि मेन चीज है। फ्यूल इसके अंदर पेट्रोल वगैरह नहीं डलता है। आप सोच के जब मैं बताऊं तो आप हैरान हो जाओगे डेफिनेटली, क्योंकि ये डीजल और केरोसिन से चलता है। वाओ, सस्ते का सस्ता और बाइक की बाइक चलाओ, यानी कि पैसे ही बचाओ। मजाक कर रहा हूं, काफी कॉस्टली बाइक है। फ्यूल कैपेसिटी है इसकी 8.5 गैलन्स, यानी कि 35 लीटर्स। रिजर्व में रहता है इसके अंदर, रिजर्व टैंक के अंदर 1.5 गैलन्स, यानी कि 6 लीटर्स रहता है। जितना नॉर्मल बाइक अपने टैंक में रखती है, ये इतना रिजर्व में रखती है 6 लीटर। व्हील साइज की बात करते हैं, व्हील साइज में 27 इंची का है, कार्बन फाइबर डीमक के साथ। व्हील बेस इसमें 68 इंच का है। टायर साइज की बात करते हैं, फ्रंट टायर इसके अंदर 120/60 -R70 को देखने मिलेगा, और रेयर टायर इसमें 220/50 -R17 का देखने को मिलेगा। वीडियो देख चुके, वीडियो काफी अच्छा था, आपको पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। जैसे कि आपको बताया कि एक लाइक से आपको काफी मोटिवेशन मिलता है। और कमेंट से बताइए वीडियो कैसा लगा, नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक चाहिए आपका, ये आपके सारे कमेंट्स को रिप्लाई देता है। और उसी टॉपिक को वीडियो बनाते हैं जिस टॉपिक आप बोलते हो। अगर आपने भाई के चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।